इंडिया का हर मोबाइल नंबर +91 से स्टार्ट होता है। अमेरिका का हर मोबाइल नंबर +1 से स्टार्ट होता है और यूके का हर मोबाइल नंबर +44 से स्टार्ट होता है। तो क्या ऐसे ही हर कंट्री को कोड नंबर रैंडमली मिल जाते हैं? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि इसके पीछे एक ऑर्गेनाइजेशन काम करती है जिसका नाम है ITU, जिसे इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन बोलते हैं, जो कि कंट्री कोड डिसाइड करती है कि किस कंट्री का कोड क्या हो। तो आपके माइंड में ये सवाल जरूर होगा कि क्या इंडिया का कोड जो है +91 कैसे पड़ा। तो जो इंडिया है ये 9वें जोन की पहली कंट्री है, इसलिए +91 कोड है इंडिया कंट्री का। इंटरेस्टिंग बातें जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना न